Good morning students. Today we are going to discuss the geometric concepts of complex number. Okay, so now here geometry of complex number. You know that these concepts are very much important for both JEE mains as well as advanced. Okay, now so whenever we say geometry of complex number, actually first we have to understand and remember four important rules. You know that modulus and argument are two important properties of complex number, which represents actual geometric property of complex number. That depends. So first four points which we require to understand. The first one is mod of z means, simple language you please understand. Mod, of course, mod z is equal to x plus iy. Then all of you know the formula. The formula not a great issue. Now here we are discussing about the geometry. So here it is nothing but the mod z represents the distance of z from origin. Means otherwise you can say the distance of the point which represents z from origin. And secondly, mod of z minus z1, otherwise you may write z1 minus z2 also. What it represents? It also represents the distance. Simply, it represents the distance instead of from z, we are taking from initial point z. Here what we should understand that here z1 is some initial point which is fixed, and towards z we are taking the ray. So this distance, you know, that's why in some time we say that the complex number is also like vector, because it is having the direction as well as what it means, that the mod represents its length, means the distance from length of this line segment. You know vector means nothing but directed line segment. So here it represents the length, that is from z to z1, means z1 is the initial point and z is a terminal point, the distance. So that's why mod represents distance. Of course you may have a doubt, vector means the direction also. Yes, direction will come in the argument. Okay, so distance of z from z1, very important. Of course in simple language you can say distance between z and z1. So simple, first of all mod means distance, jyada mat sochna beta, mod matlab distance. So mod z means distance from, distance of that number from origin, and mod of z minus z1 is the distance of z from z1 number. Okay, this is one. And next, the second point, as I told you, the modulus and complex number. मेरा भाषा में मैं बोलता हूँ कि आत्मा और परमात्मा, ये दोनों मिलके कॉम्प्लेक्स नंबर बने, ठीक है? तो अब वी आर गोइंग विथ आर्गुमेंट. सी, सिंपल आर्गुमेंट ऑफ जेड क्या रिप्रेजेंट करता है? सी हियर, द आर्गुमेंट ऑफ जेड इज नथिंग बट इट इज एंगल मेड बाय ray. Don't say line. Line means फिर both sides आएगा. Ray बेटा, very clearly mention करना पड़ेगा. Direction is very important. So angle made by ray joining z to origin with positive direction of x axis. So you know well, suppose if it is x axis, y axis, and it is z, where some point P is representing it, and then you know well what is the argument. Argument is nothing but this theta. So as we said, now this argument is nothing but theta, which is angle made by the ray joining z with the origin with the positive direction of x axis, which is between minus 180 to plus 180. Of course this you know well, here theta and here pi minus theta, here minus theta, and here it is minus pi of minus theta in the fourth quadrant. Okay, anyway, so argument of z. So finally, mod means distance, argument means angle, means the rotation simply. Okay, so now same like in the above situation, here the second point we will say what will happen instead of argument of z. There are difference of two points if you take, means what I mean to say, here argument of
z minus z1. Same like earlier. Here mod of z means the distance of z from origin, like, and mod of z minus z1 means here we are treating as a z1 as initial point. Here also the same story. The, instead of origin, we are taking z1 as the initial point. So that's why what it means, it will be the same story. Here argument of z minus z1 also represents an angle. This also angle made by ray joining z to z1, sorry, z1 to z, because here the initial point is z1 and final terminal point is z1 to z, with what, same we can say positive direction of x axis, but generally we say with horizontal. So is the same story, it is a positive direction of x axis, but we are taking here you can see, instead of origin we are taking somewhere else. Here I am drawing, see, instead of somewhere it is z1. So here what happens, suppose the argument of z minus z1 is theta, then what happens here, like this, suppose if you say, you know that this is with horizontal and it is making theta. So now if the z is here, so what we say here, the ray joining z1 with z as initial point, z as a terminal point, is making theta. This is called argument of z minus z1. Okay, so finally, nutshell, I am concluding once again. Mod z means the point which is at a distance from origin, means here the distance is fixed, but origin is, sorry, direction is not fixed. Hence in this case generally mostly circles aayega, matlab distance fix hai but direction fix nahi hai. Here also the same story, but here the direction is fixed but distance is not fixed. Here we can say the ray, here however distance you produce, it will make the same angle. So that's why here it will be a part of the line. Otherwise if we take plus or minus, otherwise theta and minus theta, sorry theta and minus pi minus theta, because other side minus of, it will come into third quadrant, minus of pi minus theta, then it will come the other way. Anyway, a part of the line. Okay, so this is first basic two points of the, two means actually internally two points are there, total four points of the geometry of complex number which we have to keep in mind while solving basically. Okay, so now we will go with the next episode. So the third point which is important in geometry of complex numbers is that rotation theorem, which plays very much important role. Rotation theorem, see here, rotation theorem. So actually theorem is very simple. Here what we say, if P of z1, Q of z2 are two points, then P of z1 and Q of z2 are two points, then angle POQ equals to argument of z2 by z1, where O be origin, and second cheese is here the z2 is in numerator beta, so that numerator whatever, that should be terminal ray, means OQ as terminal ray. So why it is important, I am going to tell. See here, you know, the not only the amount of angle but also its direction important, because if you take argument theta and argument minus theta, you won't get the same number, you will get the other number, means generally it's conjugate. So that's why here we should be very, very much clear about the angle. So what they are saying, suppose this is z1, which is represented by Q, which is represented by P. Now here you can see, join OP and OQ, this angle, this particular angle they are saying. So how it is very simple. Suppose if you take it as a theta, and let us assume this as r1 into e to the power of I alpha 1, this as r2 into e to the power of I alpha 2,
and very clearly as per the definition alpha 1 is argument of z1, therefore angle XOP will be alpha 1 and that this total angle is nothing but alpha 2. So it is very much clear then here, very clear, it is alpha 2 minus alpha 1 is nothing but that is theta, which is nothing but angle, what is that angle, POQ. But we know that Z2 by Z1, when you divide it, you will get it as R1 R2 e to the power of I alpha 2 divided by R1 e to the power of I alpha 1, which is R2 by R1 into e to the power of I alpha 2 minus alpha 1. So therefore, here the very clear the argument of this will be what? This one. So e to the r into e power I theta, in the place of theta whatever is there, that is argument. Therefore here the argument of z2 by z1 is nothing but alpha 2 minus alpha 1, which is nothing but, as we stated here, it is angle POQ. So that is the rotation theorem simply. So when P and Q are two numbers, so angle POQ is represented by, means angle subtended by P and Q at origin, normal bhasha mein beta. Okay, so that is nothing but this is a rotation theorem. See, actually this rotation theorem plays important role and it is actually backbone of the most of the geometrical problems of complex number. But still this rotation theorem as it is not that much useful. The reason is that here it is giving particularly angle made by two points at origin only. But you know well, jindagi bhar to humko origin pe hi hum rokenge nahi. So there will be other things. What are they? Let us go for next one. See, that is what we call Kony's formula, which is very much important and most useful actually, more than rotation theorem. See, Kony's formula, very much important. Kony's formula. So in this Kony's formula you can see what the formula I am writing. If let us say A of Z1, B of Z2, C of Z3, B, three complex numbers then angle ACB means the angle subtended by AB at C is equal to argument of Z2 minus Z3 by Z1 minus Z3. Yeah, you may write Z3 minus Z2 by Z3 minus Z1. So how it is? It is simple, same like in case of rotation theorem. Here they have given three points. Let us say this is, here you will write this one also important beta. Where, as I told you, the numerator is the terminal ray, means the Z2, Z3 means it is joining what points? 2, B and C. So therefore where BC, you know angle ACB means what? The angle ACB means there will be two rays, one is BC, another is AC, angle between these two. So now the terminal ray is BC as terminal ray, where BC as terminal ray. Now you can see that here very clear we are speaking about this angle. So you see here, this is x axis, this is y axis, this is a 90, and here the proof also very simple, of course not required for solving, still see, parallel to AC and with the same length, if you take some OP, it is very clear its modulus equal to its modulus. That's why mod of, what is this? This is Z3, this is Z1. So modulus of this means mod of Z3 minus Z1. So this also mod of Z3 minus Z1, length of the OP. And similarly, as these two are parallel, so this angle will be equal to angle made by this with the horizontal. It means that what? So the P point is having the same argument of Z3 minus Z1 as well as
modulus of z3 minus 1 or z1 minus z3, whatever you can write. So that's why here z1 minus z3, because terminal point minus initial point, z1 minus z3. And similarly, you can take q, which is parallel to BC and also of the same length. So therefore, then same explanation, you can say that it is z2 minus z3, and from rotation theorem it is clear. From rotation theorem, you can say that it is argument of this by this, z2 by z1 in the case of that z2 minus z3 by z1 minus z3, which will be equals to angle QOP. But you know that when OP is parallel to AC and OQ is parallel to BC, A line is ka parallel hai, A line is ka parallel hai, tab kya ho jayega? This angle equal to this angle. So therefore, it means that this is also equal to angle ACB. So hence, finally, we should remember that ACB means angle subtended by AB at C will be represented by argument of Z2 minus Z3 by Z1 minus Z3. Means simply the Z3 should be vertex, so that's why we should take the rays from the other two points. So this is the Kunis formula, which is very much useful because it is actually generalization of rotation theorem, which is useful everywhere. Now these are the four points only we should remember, basic points we should remember in geometry of complex numbers. But still, using this we will try to represent the different loci jo geometry mein aata hai, circle, straight line, parabola, ellipse, hyperbola, ye sab. So I'll try to go in nutshell. We will explain them one by one how to represent. See here, simply, so to represent the loci, actually I am writing here shortly because in detail padhana hai to class mein padhayenge. This is only for the purpose of revision. Okay, so first one is we'll take the single difference. Single difference means, suppose here in loci problem, such a one more thing you have to remember, z ya p, it is a variable point to represent we use, like in case of coordinate geometry we use x comma y, and z1 z2 z3 what are they? These are the fixed points. So har jagah bolenge nahi, aap dimag mein rakhna padega. Ab first one very clear about z minus z1. What happens if z minus z1 is fixed some r, or the other side will say what happens if argument of z minus z1 is some alpha, fixed angle. So nothing more we should say, because here already in the initial point I have explained you mod of z minus z1, what it will represent, the distance of distance of z from z1. So it means very clear, तो z ऐसे है, जो वेरिएबल पॉइंट ऐसे है, एक z1 फिक्स्ड पॉइंट है, इसको c मानते हम, एंड z ऐसे है, इससे सेम डिस्टेंस में, मतलब एक और डिस्टेंस में है, वो कहीं पे भी हो सकते हैं, व्हाटएवर द डायरेक्शन, ऑलरेडी आई टोल्ड यू इन द इनिशियल फर्स्ट टू पॉइंट्स में ही. तो मॉड फिक्स हो गया, मतलब हियर आर्गुमेंट इज नॉट फिक्स, दैट्स व्हाई इट विल फॉर्म ए सर्कल. इन द सेकंड केस आर्गुमेंट इज फिक्स, मतलब डायरेक्शन इज फिक्स बट डिस्टेंस इज नॉट फिक्स, सो इट विल कम ए पार्ट ऑफ द लाइन, अदरवाइज रे. So now it is very much clear, you know well, the set of points which are at the same distance r from a fixed point, it is nothing but circle. So that's why simply it will represent what? It is nothing but, so here z minus z1 by mod z1 minus z1 r, means similarly immediately you should understand that z represents a circle with c of z1 as center and r radius, and similarly here what happens, as we already initially explained, when z is a variable point wherever it may be, but it is so the ray joining z1 with z makes a fixed angle alpha with the horizontal. So that's why wherever you take z, but that will on the a part of the line, half line, otherwise we say half line, otherwise we can say a ray. So that's why here the z lies on, locus of z is, mathematical bhasha mein bolna hai to bahut sare jagah na, matlab hum unnecessary
टर्म को लेके डरना जरूरत नहीं है, वो तो लोकस मतलब सेट ऑफ पॉइंट्स सेटिस्फाइंग ज्योमेट्रिकल कंडीशन। हियर जेड लाइज इन मतलब वही है, ठीक है, जेड किसके ऊपर लगता है, अदरवाइज जेड का लोकस। जेड लाइज ऑन ए रे विथ जेड वन एज इनिशियल पॉइंट एंड मेक्स अल्फा एंगल विथ हॉरिजॉन्टल। ओके दिस नेक्स्ट, इवन इफ यू डोंट नो दिस यू कैन टेक इट एज एक्स वन प्लस आई वाई वन इट इज एक्स वन वाई वन, एक्स वन प्लस आई वाई वन इट इज एक्स प्लस आई वाई, एंड देन यू कैन कन्वर्ट आर्गुमेंट फार्मूला एंड यू सिंप्लीफाई, देन ऑल्सो यू विल गेट सम ए एक्स प्लस बी वाई प्लस सी, मतलब स्ट्रेट लाइन का फार्मूला आ जाएगा, ठीक है। हियर ऑल्सो द सेम स्टोरी, इवन इफ यू डोंट नो यू टेक द मॉडुलस फार्मूला रूट ओवर ऑफ एक्स माइनस एक्स वन होल स्क्वायर प्लस वाई माइनस वन होल स्क्वायर इज आर यू नो वेल, इफ यू रिमूव इट इट विल बिकम सर्कल। ओके नाउ सो दिस इज फर्स्ट पॉइंट, एंड ऑफकोर्स ये सर्किल का अदर फॉर्म आएगा, अगर इसको स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड्स करते तो आपको पता है तो जेड माइनस जेड वन मॉड होल स्क्वायर इक्वल टू आर स्क्वायर, एंड यू नो दैट एक ब्रह्मास्त्र है मॉड जेड स्क्वायर इक्वल टू जेड इंटू जेड बार, सो मॉड ऑफ जेड माइनस जेड वन इज उतना इंटू उतना का बार, मतलब दिस इज इक्वल टू आर स्क्वायर, देयरफॉर मल्टीप्लाइंग दैट जेड इंटू जेड बार जेड इंटू जेड वन बार माइनस जेड बार इंटू जेड वन माइनस इंटू माइनस प्लस जेड वन इंटू जेड वन बार इक्वल टू आर स्क्वायर विच इज नथिंग बट मॉड जेड वन स्क्वायर, एक कॉन्स्टेंट है, तो हियर यू कैन से जेड जेड बार सम कॉम्प्लेक्स नंबर सम कॉम्प्लेक्स नंबर, हम क्या करते हैं यहाँ पे, सो लेट अस टेक माइनस जेड वन एज सम अल्फा कॉम्प्लेक्स नंबर, देन इट विल बिकम वॉट यू सी, सो प्लस अल्फा बार जेड बिकॉज यू हैव टेकन माइनस जेड वन एज अल्फा, सो जेड वन माइनस जेड वन बार इज अल्फा बार एंड प्लस अल्फा जेड बार एंड दिस ऑल्सो सम कॉन्स्टेंट एंड दिस ऑल्सो सम कॉन्स्टेंट टूगेदर, इफ यू पुट कॉन्स्टेंट माइनस कॉन्स्टेंट ऑल्सो सम कॉन्स्टेंट, लेट अस से बी, सो वेर हियर बी इज पक्का रियल नंबर वी शुड रिमेंबर। ओके सो दिस इज वॉट वी कॉल द जनरल फॉर्म ऑफ द सर्कल, मीन्स दिस एंड दिस बोथ आर सेम बट द ओनली थिंग इज हियर डायरेक्टली सेंटर एंड रेडियस दिख रहे हैं, यहाँ पर जो जनरल फॉर्म जैसा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री में क्या होता है, एक्स माइनस एक्स वन एक्स माइनस एच होल स्क्वायर प्लस वाई माइनस के होल स्क्वायर इक्वल टू आर स्क्वायर, दैट इज अ सेंटर रेडियस फॉर्म, एक्स माइनस एच होल स्क्वायर प्लस वाई माइनस के होल स्क्वायर इक्वल टू आर स्क्वायर विथ सेंटर एच के सीधा पता चल जा रहा है, रेडियस पता चल जा रहा है, इसी को हम सिंप्लीफाई करके क्या करते हैं तो एक्स स्क्वायर प्लस वाई स्क्वायर, यहाँ पे वही चीज है, जेड जेड बार क्या होता है नथिंग बट दिस ओनली ना, एक्स प्लस आई बाई वन इंटू एक्स माइनस आई बाई वन इतना ही तो आएगा, एंड माइनस टू एच एक्स माइनस टू के वाई लाइक दैट आएगा, बट जनरली हम क्या करते हैं उसको सिंप्लीफाई करके लाइक हियर टू जी एक्स प्लस टू एफ वाई प्लस से लिख देते हैं ना, तो स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ सर्कल वेयर सेंटर इज माइनस जी माइनस एफ रेडियस इज रूट जी स्क्वायर प्लस एफ स्क्वायर माइनस, सेम स्टोरी यहाँ पे भी, सो दिस इज नाउ स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ कॉम्प्लेक्स सर्कल एंड वेयर द सेंटर सेम लाइक देयर माइनस जी माइनस एफ जैसा कह रहे हैं, यहाँ पे माइनस ऑफ जेड बार का क्वेश्चन माइनस अल्फा एंड रेडियस हो जाए अंडर रूट ओवर ऑफ अल्फा अल्फा बार माइनस बी बिकॉज हियर यू आर ऑब्जर्विंग ना आर स्क्वायर यू वांट, सो दिस इज बी, सो जेड बार माइनस आर स्क्वायर इज बी, सो देयर फॉर आर स्क्वायर इज इक्वल टू जेड बार माइनस बी। ओके नाउ दिस इज द बेसिक सर्कल एंड ट्री, नाउ we'll go ahead so the next episode अभी तो हमने किया है कि सिंगल डिफरेंस, नाउ द रेशियो ऑफ टू डिफरेंसेस उस पार्ट का क्या होगा, मतलब यू शुड से दैट द लोकस विच इज इन द फॉर्म ऑफ जेड माइनस जेड वन बाई जेड माइनस जेड टू, दिस इज वॉट आई एम से टू डिफरेंसेस का रेशियो, हियर ऑल्सो देर आर सेवरल types are there. Here, first of all, we'll see what happens if its modulus is fixed and then later we'll discuss what happens if its argument is fixed. First, it is some k which is fixed. Okay? So then, here, there we'll have two ways, yeah, two cases.
if k is 1 or if k is not equal to 1. He is self-explanatory actually. What happens if k is 1? K is 1, it is nothing but mod of z minus z1 by mod of z minus z2 is 1. It means that indirectly mod of z minus z1 equal to mod of z minus z2. Already I told you. So dharna jarutunayi beta, mod matlab distance, mod matlab distance, jada dharna jarutunayi. Mod of z minus z1 matlab distance of z from z1, distance of z from z2. So both are equal. So thoda bataiye, ye to matlab bolta hu na maine, maa ko yaad rakhna padega beta, maa plane geometry to maa hai. कोई भी चीज़ है, आप कॉम्प्लेक्स नंबर करो, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री करो, ट्रिग्नोमेट्री करो, 3D करो, वेक्टर्स करो, एवरीथिंग इज द बेसिक प्रॉपर्टीज फ्रॉम प्लेन ज्योमेट्री ओनली. ओके, सो दैट्स व्हाई हियर यू कैन ऑब्जर्व दैट द पॉइंट्स विच आर एट सेम डिस्टेंस फ्रॉम टू फिक्स्ड पॉइंट्स कहाँ रहेगा, ऑन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर. सो मॉड ऑफ जेड माइनस जेड वन इक्वल टू मॉड ऑफ जेड माइनस जेड टू, इफ यू वॉन्ट दीज टू डिस्टेंसेज टू बी इक्वल, सो देन शुड बी इट्स क्लियरली ऑन द परपेंडिकुलर बाइसेक्टर. सो इन दिस केस हमको लिखना पड़ेगा, मतलब हियर यू शुड सी जेड कोएफिशिएंट्स मस्ट बी मेड इट फ्री. समटाइम्स कंफ्यूज करने के लिए टू जेड माइनस जेड वन बाय जेड माइनस जेड वन देता है, तब टू कॉमन लेके उधर से भेज के बाद देखना पड़ेगा. ओके, एनीवे हियर इट इज व्हाट जेड लाइज ऑन, अदरवाइज द लोकस ऑफ जेड इज परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, मतलब स्ट्रेट लाइन ही है. तो स्ट्रेट लाइन कौन है, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर, मीन्स इट पासेस थ्रू द मिड पॉइंट, जेड वन प्लस जेड टू बाई टू पॉइंट आएगा and perpendicular line. Okay, perpendicular bisector. And in the second case what happens, in the second case actually it represents a circle. What type of circle here you see, let us take z1 and z2 are the points which are representing point A and point B, and what circle it will represent you see, its name is Apollonius circle, and that's bigger story you need not, in the Olympiad level wo jarurat padta hai humko, just concept pata hone se bas. तो इट रिप्रेजेंट सर्कल, कैसे सर्कल है मैं बता रहा हूँ, देखिए. सो व्हेन यू आर सेइंग के नॉट इक्वल टू वन मीन्स व्हाट, इट इज डिवाइडिंग द जेड इज एट ए डिस्टेंस, द डिस्टेंस ऑफ जेड फ्रॉम जेड वन एंड फ्रॉम जेड टू आर इन द रेशियो ऑफ के इज टू वन, मीन्स व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दैट. हियर वेरी क्लियर द जेड इज डिवाइडिंग के इज टू वन, बट इट नीड नॉट बी ऑन द लाइन, देर मे बी सम पॉइंट्स वेयर इट इज ऑल्सो कमिंग के इज टू वन रेशियो, सो ऑल दे विल फॉर्म ए सर्कल. सो कैसे, see here we will take one point which is internal, so we will say this is P which is represent dividing AB in the k is to 1 internally, but you know that because here I have taken of course k is more than 1, k less than 1 lenge to external point udhar lena padega, theek hai, kyunki closer to A hona chahiye. Now k more than A minus 1 jaisa maine le liya, so in that case what happens, here the exterior point will come outside of the B, the q which is also the ratio of k is to 1 ratio but externally. So very clear, this is a circle z represents a circle. Us circle kaun sa hai, the circle with diameter p comma q which are internal comma external points in k is to 1 ratio. Simply we say generally they are harmonic conjugates. फिर मैं इसलिए नहीं जा रहा हूँ कि ज़्यादा ज़्यादा geometry में हम जाके कोई फायदा नहीं है अभी. Just we should need the relation. And one more thing मैं बोल रहा हूँ कि circle बनेगा ये बस है, हमको पता होगा, ठीक है. तो क्योंकि सो द रिलेशन इफ यू वांट यू कैन गेट डायरेक्टली आल्सो, इक्वेशन कैसे सॉल्व करेंगे ये जरूरत नहीं है, डायरेक्टली यू कैन टेक हियर जेड माइनस जेड वन मॉड इज इक्वल टू के टाइम्स ऑफ मॉड जेड माइनस जेड टू. नाउ जस्ट यू स्क्वेयर ऑन बोथ साइड्स एंड सिंप्लीफाई देन ऑटोमेटिकली you will get circle equation like we told z z bar minus alpha z z z bar plus alpha z bar. Okay, like that z z bar plus alpha bar z plus alpha z bar plus b is equal to 0 form aayega to circle hai center radius pata chalega. Theek hai, so anyway this is when
रेशियो ऑफ टू डिफरेंस जेड माइनस जेड वन बाई जेड टू फिक्सड होगा, तो दो केसेस है, के इक्वल टू वन परपेंडिकुलर बाय सेक्टर, के नॉट इक्वल टू वन इट इज सर्कल। ओके नाउ वी विल सी इसका आर्गुमेंट फिक्स होगा तो क्या हो जाए, अब देखते हैं। सी द फोर्थ वन हियर, एज आई टोल्ड यू अर्लियर केस वी हैव टेकन द मॉडुलस ऑफ जेड माइनस जेड वन बाय जेड माइनस जेड टू फिक्स, नाउ वी आर टेकिंग आर्गुमेंट ऑफ जेड माइनस जेड वन बाय जेड माइनस जेड टू सम अल्फा सम फिक्सड एंगल, देन क्या होगा। सो हियर ऑल्सो जस्ट वी हैव टू थिंक ज्योमेट्रिकली, सो अगेन माँ का पास जाना पड़ेगा बेटा, बार बार बोलता हूँ मैंने, क्या करेंगे, वो तो सच है, माँ को छोड़ के कुछ नहीं कर सकता हम। देखिए सो यू नो ज्योमेट्री थोड़ा सा, यू रिकलेक्ट द सम कॉन्सेप्ट ऑफ आर्क प्रॉपर्टीज ऑफ सर्कल यू नो एंड कॉर्ड प्रॉपर्टीज ऑफ सर्कल अदरवाइज। सो सर्कल में हम बोलता है सपोज इफ यू ड्रॉ ए कॉर्ड इन द सर्कल व्हाट हैपेंस, इट इज अ मेजर सेगमेंट एंड माइनर सेगमेंट, एंड यू नो इफ यू टेक पॉइंट एनीवेयर ऑन दिस सेगमेंट, दिस पॉइंट क्या होता है, ऑल एंगल्स विल बी इक्वल, एंगल्स इन द सेम सेगमेंट आर इक्वल, सिमिलरली अदर साइड ऑल्सो सेम, बट ऑफकोर्स इट विल बी पाई माइनस अल्फा, सो दैट्स वाई इस साइड पूरा अल्फा आएगा, इस साइड पूरा पाई माइनस अल्फा आएगा, सो डिपेंडिंग ऑन दैट अल्फा इज एक्यूट स्मॉलर में आएगा, अल्फा अपट्यूज आएगा तो सॉरी अल्फा एक्यूट देन इट इज मेजर पार्ट एंड अल्फा अपट्यूज देन इट इज स्मॉलर वन, स्मॉलर वन में बिगर एंगल, बिगर पार्ट में स्मॉलर एंगल आएगा, तो एनी वे दैट्स वाई हियर सी अभी समझ में आई गया। तो मतलब दुनिया में दो फिक्स्ड पॉइंट जब दिया गया आपको तो द पॉइंट्स विच आर एट विच पॉइंट्स एट विच ए बी आर सबटेंडिंग कॉन्स्टेंट एंगल दे विल लाई ऑन ए आर्क ऑफ द सर्कल और पार्ट ऑफ द सर्कल, दैट पार्ट विल बिकम इधर मेजर पार्ट और माइनर पार्ट डिपेंडिंग ऑन द अल्फा इधर एक्यूट आर अपट्यूज, नाउ वी विल गो विथ। सो दैट्स वाई हम फाइनली क्या बोलेंगे भाई, इज ऑल्सो ऑफकोर्स जनरली सर्किल ही दे देता है लोकस, बट पार्ट ऑफ द सर्कल, अगर एग्जैक्ट आप ऑप्शन के हिसाब से देखना पड़ेगा, अगर पार्ट ऑफ द सर्कल है दैट इज द परफेक्ट आंसर, अदरवाइज सिंपली सर्किल भी हो सकता है, अगर ऑप्शन पार्ट ऑफ द सर्कल नहीं है देन सर्किल शुड टेक। ओके अंडरस्टूड, सो हियर व्हाट वी सी हियर जेड लाइज ऑन मेजर सेगमेंट ऑफ सर्कल इफ अल्फा इज लेस देन 90 मीन्स एक्यूट ऑफकोर्स ग्रेटर देन जीरो, बिकॉज अगर जीरो हो गया तो फिर स्ट्रेट लाइन बन जाएगा, ठीक है, अगर जीरो हो गया तो देन स्ट्रेट लाइन बन जाएगा ना, तो इसी के ऊपर आ जाएगा, सो दोनों का एंगल सेम होगा, सो दैट्स वाई, एंड जेड लाइज ऑन माइनर सेगमेंट of circle if alpha is more than 90 but less than 180. Okay, so now one case here we have to simplify, that is in case what happens if it is exactly 90, less than 90 then it is major segment, greater than 90 then it is a minor segment of the circle, means this side you will get, and what happens if it is exactly 90, you know that in the semicircle the angle will be 90 degrees, so that's why here if it is 90 degrees then it is a semicircle, for plus 90 one side, for minus 90 other side, plus minus 90 dono hoga, then it will be on the both, so that's why if alpha is plus or minus 90 then z lies on circle और सेमी सर्कल डिपेंडिंग ऑन इधर बोथ पाई बाई टू माइनस पाई बाई टू दिया या एक ही पाई बाई टू दिया माइनस पाई बाई टू दिया उसके हिसाब से जेड लाइज ऑन सर्कल विथ जेड वन कामा जेड टू एज डायमीटर एंड्स ऑफ डायमीटर मीन्स इन द अर्लियर केस दे आर द एंड्स ऑफ सम कार्ड दैट नीड नॉट बी डायमीटर ओके बट हियर एग्जैक्टली इट विल बी डायमीटर एंड्स ऑफ डायमीटर सो बिफोर लिविंग हमको यहाँ पे समझना चाहिए कि दो केस हम छोड़ दिया है व्हाट विल हैपन इफ अल्फा इज जीरो व्हाट विल हैपन अल्फा इज पाई इन दैट केस व्हाट हैपन्स यहीं पे आप देख लीजिएगा व्हाट हैपन्स इफ इट इज जेड वन एंड इफ इट इज जेड टू
जीरो कब आएगा बेटा? जीरो तभी आएगा आर्गुमेंट ऑफ दिस, यू नो इट इज जस्ट लाइक लॉगरिथम, यू नो द फॉर्मूला, आर्गुमेंट ऑफ जेड माइनस जेड वन बाई जेड माइनस जेड टू, अगर ये खुलेंगे तो क्या होगा, आर्गुमेंट ऑफ जेड माइनस जेड वन माइनस दिस वन, अगर ये जीरो होना है तो दोनों का आर्गुमेंट सेम है, तो दोनों का आर्गुमेंट सेम है इसका मतलब क्या है, जेड माइनस जेड वन एंड जेड माइनस जेड टू डायरेक्शन मस्ट बी सेम होना चाहिए, तो सेम होना चाहिए तो जेड मस्ट बी ऑन द लाइन, सो दैट्स वाई इफ अल्फा इज जीरो देन जेड लाइज ऑन स्ट्रेट लाइन ज्वाइनिंग जेड वन जेड टू, लाइन ऑफ जेड वन जेड टू बट आउटसाइड, बट आउटसाइड बीच में नहीं है, इधर दिस साइड और इधर साइड या इधर साइड में रहेगा जेड, क्यों मैं बता रहा हूं, दूसरा केस बता रहा हूं मैंने, ओ सॉरी वो दिखाया नहीं पड़ रहा, ओके नाउ सी, अगर सी इफ द पॉइंट इज अगेन ऑन द लाइन, व्हाई आई एम स्पेसिफाइंग आउटसाइड, इफ द पॉइंट इज ऑन द लाइन बट इन बिटवीन, सॉरी जेड इज इन बिटवीन, देन व्हाट हैपेंस, द डायरेक्शन ऑफ जेड माइनस जेड वन फ्रॉम जेड वन टू जेड दिस वन एंड जेड माइनस जेड टू इज दिस वन अपोजिट, सो दैट्स वाई हियर दे आर इन द अपोजिट डायरेक्शन, सो दैट्स वाई एंगल विल बिकम अल्फा इक्वल टू पाई, सो इन केस पाई इट विल बी स्ट्रेट लाइन सिगमेंट हो जाएगा, देन जेड लाइज ऑन लाइन नॉट लाइन लाइन सिगमेंट, सो लाइन सिगमेंट मीन्स इन बिटवीन ऑफ जेड वन जेड टू, ओके सो दीज आर द थिंग्स, सो वेन द रेशियो ऑफ टू डिफरेंसेस इज ए फिक्सड एंगल देन द केसेस आर, अगेन आई एम कंक्लूड कर लूंगा बेटा, वेन अल्फा इज जीरो जेड लाइज ऑन द लाइन बट आउटसाइड ऑफ जेड वन जेड टू लाइन सेगमेंट एंड इट इज पाई देन इट विल बी ऑन द लाइन सेगमेंट इन बिटवीन जेड इन बिटवीन, बट इन बोथ केसेस इट इज अ स्ट्रेट लाइन, एंड इन केस ऑफ अल्फा अदर देन जीरो एंड पाई, जीरो टू 90 के बीच में होगा देन इट इज अ मेजर सेगमेंट ऑफ द सर्कल, 90 टू 180 के बीच में होगा देन इट इज अ माइनर सेगमेंट, एंड इफ इट इज एग्जैक्टली 90 प्लस आर माइनस देन इट विल बी सेमी सर्कल्स, अदरवाइज इफ बोथ आर गिवन देन इट इज सर्कल कंक्लूडेड, ओके सो नाउ फाइनली, so parabola mostly they won't ask, if they ask you can take it into x plus iy and simplify and you can get it, and just we will have the ellipse and hyperbola, we will go and we will conclude it, okay, so now the among the locus we have so far discussed about circle and straight line, now we are going to discuss about ellipse and hyperbola, it is very simple, I think you may have in your mind that in ellipse and hyperbola we say the ellipse is having of course two different types of definitions, even hyperbola also, one is the based on eccentricity, focus and directrix, another one is the geometric property, kya hai wo geometric property, if P is any point on the ellipse that represents that satisfy the condition that फोकाई एस एस डैश ले लेते तो द कंडीशन इज दैट द एस पी प्लस एस डैश पी विल बी इक्वल्स टू टू ए, फिक्सड होता है बट फिक्सड का क्या होता है, फिक्सड मतलब दिस वन टू ए, यू नो दैट द लेंथ ऑफ द मेजर एक्सिस, सो दिस इज सो सिंपली द एलिप्स डेफिनेशन इज दैट, एलिप्स डेफिनेशन इज दैट लोकस ऑफ द पॉइंट हुज डिस्टेंस इज फ्रॉम टू फिक्सड पॉइंट्स, और एक बार बोलो सुनिए ध्यान से, locus of the point whose distance is from two fixed points is equal sum of the locus of the point whose sum of the distances from two fixed points is fixed which is equal to 2a, then it is called ellipse, where this fixed constant is nothing but major length ho jaye and s dash will be the focus, bas this is enough for the complex number, jaisa main bol raha tha the plane geometry to maa hai, माँ का बात तो बच्चे मानना ही पड़ेगा, तो कॉम्प्लेक्स नंबर मानेगा नहीं क्यों, वेरी सिंपल एज आई टोल्ड यू द वेरिएबल पॉइंट इज रिप्रेजेंटेड विद जेड बिकॉज पी कैन बी एनी पॉइंट ऑन द एलिप्स, नाउ जेड एंड दीज टू यू विल टेक इट एज जेड टू एंड जेड वन, देन ऑटोमेटिकली क्या होगा, इसको हमने कॉम्प्लेक्स का भाषा में हम कन्वर्ट कर रहे हैं बेटा, तो एस पी मतलब डिस्टेंस बिटवीन द जेड वन एंड जेड, क्या बोला हमने, मॉड ऑफ जेड माइनस जेड वन the distance z z2 that is this one z minus z2,
दिस मस्ट बी इज इक्वल टू सम के होना चाहिए कॉन्स्टेंट, बट दिस कॉन्स्टेंट कैसे होना चाहिए जरूरी है. हियर यू नो दैट हियर डिस्टेंस बिटवीन द फोकाई, फोकाई तो अंदर रहेगा एलिप्स का, दैट्स व्हाई डिस्टेंस बिटवीन द फोकाई मस्ट बी लेसर देन द टू ए. दैट्स व्हाई ये जो आता है ए टू ए है, तो दिस मस्ट बी ग्रेटर देन द डिस्टेंस बिटवीन द फोकाई, क्योंकि यहां पे फोकाई कौन है, द फिक्स्ड पॉइंट्स वी हैव टेकन जेड वन एंड जेड टू. सो देयर फोर देन वी से सपोज कैलकुलेट में कोई रिलेशन ऐसे है मॉड ऑफ जेड माइनस जेड वन प्लस मॉड ऑफ जेड माइनस जेड टू, जेड का डिस्टेंस फ्रॉम टू फिक्स्ड पॉइंट्स का सम जीरो दिया होता, सॉरी कॉन्स्टेंट दिया होता, देन इट विल बी एलिप्स. बट यू शुड वेरीफाई, यू शुड बी केयरफुल दैट दैट के मस्ट बी ग्रेटर देन द डिस्टेंस बिटवीन जेड वन जेड टू, ये वेरीफाई करना. ठीक है बेटा, देन क्या होगा, इट इज एलिप्स, जेड लाइज ऑन एलिप्स, एलिप्स हूज फोकाई जेड वन का मत जेड टू एंड के एज मेजर एक्सिस लेंथ या लेंथ ऑफ मेजर एक्सिस. ओके, सो दिस इज एलिप्स. अच्छा, यू मे हैव ए डाउट सर कॉन्स्टेंट बट ए ऐसे नहीं हुआ, मतलब ग्रेटर देन नहीं हुआ, तब क्या होगा. तब एक्चुअली क्या होता है ना, सपोज द सेकेंड केस इट मे हैपन दैट दिस के वट एवर द कॉन्स्टेंट मे बी ग्रेटर देन जेड वन माइनस जेड टू मॉड, इन दैट केस इट विल बी एलिप्स. इट मे बी इक्वल ऑल्सो या इट मे बी लेसर देन, बिकॉज दुनिया में वो इतनी तो होता है दो नंबर्स के बीच में, इधर ग्रेटर देन आर लेस देन आर इक्वल, ये तीनों जोड़ के तो और कुछ नहीं आएगा ना, इक्वल. बट यहाँ पे आप लॉजिकली सोचो ना क्या मतलब है इसका. इसका मतलब यह है ये एस पी डिस्टेंस प्लस एस डैश पी डिस्टेंस इज इक्वल टू एस एस डैश हो रहा है ना, तो इसका मतलब वो कब होगा बताइए. तो जेड वन जेड टू का देखिए, जेड से जेड वन का डिस्टेंस, जेड से जेड टू का डिस्टेंस दोनों का सम अगर यहां पे आएगा तो क्या होगा, जेड कहीं पे भी होता है देन जेड माइनस जेड वन वन साइड है, जेड माइनस जेड टू वन साइड है, सम ऑफ द टू डिस्टेंस ऑफ ए सम ऑफ द टू साइड ऑफ द ट्रायंगल मस्ट बी ग्रेटर देन द थर्ड साइड, माँ बोल रहे हम सुनना ही पड़ेगा. बट यहां पे ऐसे नहीं हो रहा ना, इक्वल हो रहा है, तो इक्वल कब होगा, इक्वल तभी होगा ना, जेड विल बी ऑन द लाइन, द ट्रायंगल फॉर्म होना ही नहीं चाहिए, ट्रायंगल फॉर्म नहीं होना चाहिए तो इट मस्ट बी ऑन द लाइन इवन नॉट आउटसाइड, बिकॉज इफ इट इज आउटसाइड, सपोज इफ यू टेक आउटसाइड व्हाट हैपेंस, द जेड वन जेड इट सेल्फ ग्रेटर देन डिस्टेंस बिटवीन जेड वन जेड टू, एक डिस्टेंस अगर बड़ा होता तो सम कैसे इक्वल होगा, तो इसलिए जरूरी है बीच में. क्लियरली पता चले जा रहा है आपको यहाँ पे, इट इज अ ओनली सिचुएशन एस पी प्लस एस डैश पी विल बी इक्वल टू एस एस डैश. सो इन दिस केस क्या होगा, इट इज लाइन सेगमेंट, लाइन सेगमेंट जेड लाइज ऑन द लाइन सेगमेंट जेड वन जेड टू, एंड अगर लेस देन के होगा तो क्या होगा, थैंक यू, थैंक यू मीन्स नो सच लोकस विल एग्जिस्ट, बिकॉज लेस देन इफ के इज लेस देन जेड वन माइनस जेड टू, मतलब हमने बोल रहे द डिस्टेंसेस एस पी एंड एस डैश पी, इसका मतलब द डिस्टेंसेस ऑफ ए पॉइंट फ्रॉम टू पॉइंट एस एंड एस डैश इज लेसर देन डायरेक्ट डिस्टेंस बिटवीन, ये तो डायरेक्ट डिस्टेंस है लाइन सेगमेंट, तो डायरेक्ट डिस्टेंस इट इज शॉर्टेस्ट पाथ है, तो ये दोनों मिलकर इससे छोटा कहीं कब होगा, कभी नहीं होगा, तो इसीलिए इट इज नॉट पॉसिबल, नॉट पॉसिबल मीन्स सॉरी मतलब एम्प्टी, नो सच लोकस. सो दिस टू केसेस यू शुड रिमेंबर, जनरली वो नहीं देता है, अगर ऐसे देगा तो नो लोकस हम लिखना पड़ेगा. ठीक है, राइट, दिस इज द एलिप्स का कंडीशन है, और एक बार बोल रहा हूँ सम ऑफ द टू डिस्टेंस फिक्स्ड विच इज ग्रेटर देन जेड माइनस जेड टू अगर है मॉड ऑफ जेड वन माइनस जेड टू, देन वी शुड से इट इज अ एलिप्स हुज ये दोनों पॉइंट सबका फोके होंगे एंड टू ए होंगे, बाकी आपको ज्योमेट्री में पता है कैसे करना है. ठीक है, कॉनिक सेक्शन में एंड एलिप सॉरी हाइपरबोला, तो हाइपरबोला जस्ट उल्टा है, आपको पता है व्हाट इज द ज्योमेट्रिक प्रॉपर्टी, द ज्योमेट्रिक प्रॉपर्टी द ओनली डिफरेंस इज हियर एज द डेफिनेशन इन केस ऑफ एलिप्स सम ऑफ द डिस्टेंसेस ऑफ ए पॉइंट फ्रॉम टू फिक्स्ड पॉइंट्स इज कॉन्स्टेंट देन इट इज एलिप्स, हियर डिफरेंस, सो हो गया सेम स्टोरी. हियर यू टेक इट एज जेड वन एंड दिस एज जेड टू, टू फिक्स्ड पॉइंट्स एज फोकाई एंड दिस इज अ वेरिएबल पॉइंट, एनी वेरिएबल पॉइंट ऑन द हाइपरबोला. नाउ एस पी माइनस एस डैश पी, बट ऐसे लेने से गलत होगा क्योंकि ना हमको एस पी माइनस एस डैश पी इज इक्वल टू अगर टू ए, अगेन हियर ऑल्सो द सेम स्टोरी, दिस इज टू ए इज द लेंथ ऑफ द ट्रांसवर्स एक्सिस, सो इट शुड बी पॉजिटिव, सो एस पी बड़ा होना चाहिए, तो बट यहाँ पे एस पी छोटा है ना, इट विल रिप्रेजेंट ओनली दिस हाफ, एस पी बड़ा होगा यहाँ पे, एस पी बड़ा एस डैश पी छोटा, तो इसीलिए वी हैव टू पुट मॉड, इन दैट केस इट विल रिप्रेजेंट द बोथ पार्ट्स ऑफ द हाइपरबोला, अगर यहाँ पे है तो एस डैश पी बड़ा है एस पी छोटा है, तो
एस डैश पी माइनस एस पी एक्चुअली, या इसमें होगा एस पी माइनस एस डैश पी, बट आपको पता है मार लगाने से ना मतलब हमको चिंता नहीं, द मार विल टेक केयर, ओके पॉजिटिव ओनली दे विल इट विल टेक आउट. सो नाउ एनी वे टू ए देन वॉट हैपन्स, यू विल कन्वर्ट इट इन टू, कॉम्प्लेक्स भाषा में कन्वर्ट करना है ना, तो एस पी क्या होगा, एस पी डिस्टेंस इज नथिंग बट मार्ड ऑफ जेड माइनस जेड वन, सेम लाइक अर्लियर केस, मार्ड मतलब डिस्टेंस में बोल रहा हूँ बार बार, सॉरी आई एम सॉरी, माइनस मार्ड ऑफ जेड माइनस जेड टू इज इक्वल्स टू टू ए, मतलब सम कॉन्स्टेंट, एक्चुअली सम कॉन्स्टेंट के, एंड हियर द रिवर्स स्टोरी, दिस के मस्ट बी, के इज वॉट टू ए, विच शुड बी लेसर देन एस एस डैश, हियर ग्रेटर देन एस एस डैश, बिकॉज इन केस ऑफ एलिप्स फोकस अंदर है, मेजर एक्स बाहर है, तो इसीलिए द डिस्टेंस बिटवीन द फोकस इज लेसर देन 2a, बट हियर इट शुड बी ग्रेटर देन, मीन्स वॉट, k शुड बी लेसर देन मॉड ऑफ जेड वन माइनस जेड टू, बिकॉज द डिस्टेंस बिटवीन द फोकस ज्यादा होता है, बिकॉज फोकस बाहर रहेगा एंड 2a बीच में रहेगा, राइट. तो नाउ एनी वे अगेन सेम स्टोरी, देन जेड लाइस ऑन हाइपरबोला विच वेयर सेम जेड वन जेड टू आर 4k एंड द k विच यू आर गेटिंग कॉन्स्टेंट वैल्यू इट इज 2a नथिंग बट ट्रांसवर्स एक्सिस लेंथ, नाम फर्क है, टू ए इज ट्रांसवर्स लेंथ, ओके. सो बात वही है, यहाँ पे मेजर एक्सिस बोलते हैं, यहाँ पे ट्रांसवर्स एक्सिस बोलते हैं, एंड यहाँ पे भी शायद इक्वल हो सकता है, आपको डाउट आएगा सर इक्वल टू दिस होगा, देन ये क्या हो जाएगा, आउटसाइड ऑफ द लाइन सेगमेंट, जैसे यहाँ पे बिटवीन द लाइन सेगमेंट आ गए, यहाँ पे डिफरेंस ऑफ द डिस्टेंसेस इज इक्वल टू डिस्टेंस बिटवीन द टू पॉइंट्स, वो कब पॉसिबल होगा, देखिए ना ये जेड वन जेड टू है, अगर जेड ऑन द सेम लाइन होगा इन दैट केस व्हाट हैपेंस, सो डिस्टेंस ऑफ जेड जेड वन एंड डिस्टेंस बिटवीन जेड जेड टू, डिफरेंस विल बी इक्वल टू जेड वन जेड टू का डिस्टेंस, एनी वेयर इट विल बी, सो दैट्स वाई मैं बोल रहा हूँ, अगर सेकेंड केस यहाँ पे अगर इक्वालिटी होता है इंस्टेड ऑफ लेस देन, अगर इक्वालिटी होता है देन हम क्या बोलना पड़ेगा बेटा, इफ जेड माइनस जेड वन माइनस सॉरी माइनस जेड माइनस जेड टू इज इक्वल्स टू के दैट इज मॉड ऑफ जेड माइनस जेड टू हो रहा है, इन दैट केस जेड लाइज ऑन स्ट्रेट लाइन बट आउटसाइड ऑफ जेड वन जेड टू, ओके. सो दिस इज इन शॉर्टली आई हैव एक्सप्लेन्ड सम मोर कोलिनियरिटी एंड मेकिंग अ सर्कल एंड स्ट्रेट लाइन विथ प्योरली इमेजिनरी प्योरली रियल एंड सेक्शन फार्मूला ऑल्सो देयर बट दैट इज रेयरली यूजफुल, ओके. सो वी विल डिस्कस दैट इन अनदर वीडियो, ओके. थैंक यू. Go through this theory and do some more problems, then you will get more clarity. Thank you. Good night.